आपके पास Vivo Y22 है, 22S है, तो उसके अंदर कैमरा साउंड हो या फिर कैमरा टाइमर हो, उसको कैसे बंद कर सकते हैं आप अपने फ़ोन में। जब भी आप कोई फ़ोटो क्लिक करते हैं तो इस तरह से आपके फ़ोन में क्लिक का साउंड आता है। तो इसको बंद करने के लिए करना क्या है, यहाँ पे आपको सेटिंग पे जाना है। फर्स्ट नंबर पे आपका साउंड रहता है, इसको जाके आपको बंद कर लेना है। बंद करने के बाद यहाँ पे आपका काउंटडाउन चालू रहता है। जैसे कि आप कोई भी फ़ोटो क्लिक करते हो तो इस तरह से आपके फ़ोन में काउंटडाउन चलता है। इससे फ़ायदा ये होता है कि कभी भी आप अगर मान के चलो अकेले हो, आपको फ़ोन रख के और आपको दूर से फ़ोटो लेनी था, आप काउंटडाउन या फिर टाइमर लगा के, इससे क्या होता है कि आप दूर जाके आराम से पोजीशन लेके तब फ़ोटो क्लिक कर सकते हो। ठीक है? तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में कर लेंगे। जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पे आपको कोई फ़ोटो लेनी है, ऐसे-ऐसे हिल रहे हो, ठीक है? ऐसे-ऐसे कर रहे हो, फिर आप जाके आराम से पोजीशन लो, बाल बना के ऐसे, ऐसे फ़ोटो क्लिक कर लो, आपकी फ़ोटो क्लिक हो जाती है इस तरह से। बाकी अगर बंद करना है जिनको, यहाँ पे जाना है, यहाँ पे टैप करना है, यहाँ पे ऑफ़ कर देना, आपका फ़ोन का जो टाइमर होता है वो बंद हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में कर लेंगे। बाकी अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।